आज हम सीखेंगे कि जानवर किस किस तरीके से कैसे कैसे होते हैं। ठीक है, चलो मैं बोलूँगी, आपको एक्शन करके दिखाना है। ओके, रेडी हो? रेडी हो सब? चलो। चिड़िया, चिड़िया उड़ती है, वेरी गुड। गाय, हाँ ठीक है, सबने गाय की आवाज़ निकाल ली। अब खड़े हो जाओ। अब बताओ, बकरी, कबूतर, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। अब ये बताओ, कुत्ता, वेरी गुड वेरी गुड। अब खड़े हो। अब बताओ तुम, मोर, मोर, पैको, पैको, वेरी गुड। चलो अब मुझे बताओ कि भैंस कैसे करती है। वेरी गुड। अब मुझे बताओ कि चिड़िया कैसे बोलती है। कैसे बोलती है चिड़िया? चिऊ चिऊ चिऊ। वेरी गुड, बहुत अच्छा करा सब बच्चों ने।